डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या आशीर्वादाने कृपेने बाबासाहेब आंबेडकरांची चळवळ मजबूत करण्याचा आमचा इतिहास आहे बाबासाहेब आंबेडकरांनी ज्या भूमिका मांडल्या होत्या त्या पद्धतीनं गरिबांना न्याय मिळून देण्यासाठी संघर्ष करा अशा पद्धती आव्हान होतं त्याप्रमाणे पन्नतरच्या काळापासून आपण रिपब्लिकन पक्षापर्यंत आपलं काम अव्यातपणे सुरू आहे आणि त्यामुळंच आपणाला बाबासाहेबांच्या आशीर्वादामुळं जे कार्यकर्ते माझ्या पाठीत उभे आहेत त्यांच्या ता ताकदीमुळं मला अशा पद्धतीची संधी मिळालेली आहे मला सामाजिक न्याय आणि अधिकार मंत्रालयात जमिनी जबी दिलेली आहे त्याबद्दल नरेंद्र मोदींचा आभार व्यक्त करतो आणि महाराष्ट्रातल्याच नव्हे तर साऱ्या देशातल्या तमाम जाती धर्माच्या जा लोकांना एकत्रित आणून बाबासाहेब आंबेडकरांच्या संविधानातला भाडपृप करण्यासाठी माझा सातत्यानं प्रयत्न राहणार आहे आणि आज मी चैतुमेला इथं येऊन बाबासाहेब आंबेडकरांचा आशीर्वाद घेतलेला आहे आणि मला बाबासाहेब आंबेडकरांच्या माध्यमातून या सर्वांनी बळ मिळालेलं आहे आणि त्यामुळं माझं हे काम सातत्यानं पुढं चालू राहणार आहे आणि बाबासाहेब आंबेडकर नसते तर आम्हाला कुणी विचारलं नसतं बाबासाहेब आंबेडकर हीच आमची शक्ती आहे हीच आमची भक्ती आहे हेच आमचं बळ आहे आणि त्यामुळं आज मी त्या चैत्यभूमीला अभिवादन केलेलं आहे जो है ये पहली बार मैंने ममारी है तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं और मुझे भी उसमें मौका मिला है जो हमारी एनडीए सरकार है सरकार में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया एक पार्टनर है और रिपब्लिकन पार्टी का पूरा सहयोग एनडीए को पूरे देश भर में मिला है महाराष्ट्र में भी ये मिला है महाराष्ट्र में जरूर कुछ कम सीटें आई है लेकिन लोकतंत्र में जो भी मतलब वो लोगों की भावना होती है उसको हम स्वीकारते हैं और कुछ कारणों के कारण मतलब हमें सीटें कम मिली संविधान बदलेगा संविधान बदलेगा इसी तरह की चर्चा की गई और इसीलिए हमें मतलब यहाँ मतलब जितनी सफलता मिली जो उतनी नहीं मिली है लेकिन नरेंद्र मोदी जी की सरकार बहुमत की सरकार है इंडिया की सरकार है दो में भी इंडिया की सरकार थी पूरा बहुमत था 2019 में भी मतलब एन की सरकार थी जब बीजेपी को पूरा बहुमत था और अभी बीजेपी का जरूर कुछ अल्पमत में है लेकिन एन को क्लियर बहुमत है और मोदी जी की सरकार वो बनी है और ये पाँच साल तक चलती रहेगी सर महाराष्ट्र में आयोजित किया है जिसमें एक पेपर का आर्टिकल है जिसमें ये कहा गया है कि किस तरीके से मोबाइल के जरिए ईवीएम को अनलॉक किया जा सकता है इसकी उसमें आर्टिकल है और उसके ऊपर ट्वीट करते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि ये बहुत बड़ा स्कैंडल है और जो है कहीं ना कहीं एक ईवीएम के जरिए हैक करने की कोशिश की गई है राहुल गांधी ने ऐसा क्या कहा मुझे लगता है कि अगर ईवीएम को अगर हैक किया होगा तो राहुल गांधी के लोगों ने किया होगा तो मुझे लगता है कि उनको तो मतलब इतनी कम सीटें पूरा मीडिया ने दिखा रहा था लेकिन उनको जो ज़्यादा सीटें मिली हैं इसका मतलब इन लोगों ने कुछ गड़बड़ी की है हम बहुत ज़्यादा सीटें हमको मिलती थी तो लेकिन ऐसा ईवीएम मशीन राहुल गांधी के लोगों ने लाई है ये कोई मोदी साहब ने नहीं लाई है कांग्रेस के सरकार के कार्यकाल में ईवीएम मशीन आई है तो ये मशीन जो किसी ने दिखाया होगा ऐसा अनलॉक हो सकता है लेकिन उनके पास मशीन तो पहुंचनी चाहिए मशीन तो पुलिस के कंट्रोल में होती है और मशीन की पूरी सुरक्षा की जाती है वहाँ कोई पॉलिटिक्स का विषय आता नहीं है तो बार बार इसी तरह के सवाल उठाते हैं और इसी तरह मतलब जब हमारी सरकार बनी है तो ये मशीन क्रैक क्रैक क्लॉक की जाती है तो इसी तरह के कुछ उदाहरण हो गए भी लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भाई हर मशीन ऐसी हो सकती है हर मशीन दिखेहा हाथ में जा, जाएगी नहीं है इसी ने प्रयोग किया होगा कि भाई अगर कोई बटन दबाएगी तो मतलब कमल को होट जाता है दूसरा बटन दबाएगी तो पंजा को होट जाता है ऐसा भी कुछ जो उदाहरण है ये भी कुछ लोगों ने दिखाए हैं लेकिन ई मशीन के बारे में इलेक्शन कमीशन की ठोस भूमिका है कि भाई ई मशीन के माध्यम से ही आगे चुनाव होगा अगर सब लोग तय करते हैं कि हमको बैलेट पेपर चाहिए तो उसके लिए भी हमारी तैयारी है बैलेट पेपर पर चुनाव होगा तो हमको और भी ज़्यादा वोट मिलेगा तो लोकतंत्र में ठीक है आ, इंडिया आघाड़ी ने भारी कोशिश करने के बाद भी लोगों को ब्लैकमेल करने के बाद भी समाज में फूट डालने की भूमिका रखने के बाद भी हमारी सरकार आई है और हमारे पास क्लियर मेजोरिटी है और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ राहुल गांधी जी को कि उनके पिताजी राजीव गांधी जी इंदिरा गांधी जी की हत्या के बाद कांग्रेस पार्टी को चार सीटें मिली थी और मनमोहन सिंह की सरकार जो थी कांग्रेस पार्टी भी इतनी ज़्यादा सीटें नहीं थी उसके बावजूद भी वहाँ यूपी की सरकार दस साल तक चली थी तब हम लोगों ने कोई सवाल नहीं उठाया था कि भाई ये सरकार अल्पमत में अल्पमत में है उनके पास क्लियर बहुमत था और इसीलिए दस साल तुम्हारी सरकार चलती सकती है तो हमारी पंद्रह बीस साल सरकार चलती रहेगी आगे तो हमारे ज़्यादा सीट चुनकर कि जो गलतियाँ कुछ हमारी हुई है कुछ, कुछ बयानबाजी से कुछ मतलब होट कम मिले हैं उस पर आत्मपरीक्षण चल रहा है स्टडी चल रहा है और आगे के चुनाव में हमें अच्छी सफलता मिलेगी और हम ये पाँच साल तो हम सरकार चलाएंगे लेकिन दो में भी हमारी सरकार इंडिया की सरकार आएगी सर महाराष्ट्र में सभी पार्टियों ने अपनी तैयारी विधानसभा के लिए शुरू कर दी है उद्धव ठाकरे हो मनसे हो कांग्रेस हो पर उनकी तैयारियां शुरू हैं क्या आपको लगता है महाविकास आघाड़ी मिलकर ये विधानसभा चुनाव लड़ेगी आ, तो मतलब जो महाविकास अगाड़ी एक साथ लड़ने का चल रहा है लेकिन जिस तरह मैंने कुछ बयान जो नाना पटोले जी को मैंने तो सुने है कि भाई वो खुद नंबर एक की पार्टी है वो समझते कि उनकी तो सबसे ज़्यादा सीटें आई है और उद्धव ठाकरे ज़्यादा सीट लड़ने के बाद उनकी तो नौ सीटें आई है और एक नाथ सिंधे जी उससे बहुत कम सीटें लड़ने के बाद भी उनकी तो सात सीटें आई है तो मुझे लगता है कि जिस तरह महाविकास आघाड़ी ये तो लोग बोल रहे एक साथ लड़ेंगे लेकिन एक साथ लड़ेंगे नहीं मालूम नहीं है लेकिन एक साथ लड़ेंगे तो भी अच्छी बात है उनका अलायंस ऑलरेडी है ही है लेकिन हमारी महाविकास आघाड़ी जो है हम महाविकास आघाड़ी में हर पार्टी को मेरा निवेदन है कि अपने ताकत के मुताबिक सीट मांगो और महायुति जो अपनी है महायुति की को जो सफलता उतनी ज़्यादा लोकसभा में नहीं मिली थी लेकिन विधानसभा में सरकार अपनी आनी चाहिए इसके लिए मतलब हम एक एजेंडा लेकर लोगों के सामने जाएगी भारत सरकार के तरफ से क्या डेवलपमेंट की लाएगी ये भी मतलब लोगों को बताएगी हमने विकास क्या क्या किया है ये भी बताएंगे और जिस चूक के कारण हमें कम सीटें में मिली है उसको सुधार कर गरम मैदान में हम उतरने वाले हैं और इसीलिए सरकार हमारी आएगी मतलब एक नाथ शिंदे है देवेंद्र फडणवीस जी है।, है और अजीत दादा पवार है आरपीआई है आ, तो हम सब लोग मिलकर हम ताकत से लड़ेंगे तो मुझे लगता है कि हमको एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक सीटें हमारी आर पी आई की क्या मांग होगी विधानसभा चुनावों को लेकर कितनी सीटों की मांग करेगी आर पी आर पी आई की आए आए। मांग ये है कि अभी विस्तार अगर हो जाता है तो आर पी आई को एक मंत्री पद मिलना चाहिए और जो सत्ता में मैंने देवेंद्र जी से बात की है बीच में देवेंद्र फडणवीस मेरे दिल्ली के कोटी पर ग्यारह सौ रोड पर आए थे उनके साथ मेरी आधा घंटा तक बात हुई थी और उनको हमने बताया कि भाई आरपीआई को एक आठ दस सीटें मिलनी चाहिए और जो महामंडल है ये महामंडल का जो अपॉइंटमेंट है जल्दी जल्दी करो आपके पार्टी को भी करो हमारे पार्टी को भी करो उन्होंने आश्वासन तो दिया है कि अभी ये जो चुनाव होने के बाद अपन करेंगे तो मुझे लगता है कि आर पी आई को एक आठ दस सीटें मिलनी चाहिए इनसे हमारी मांग है उसमें चर्चा के बाद कुछ सीट थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है लेकिन आर पी आई को कुछ सीटें मिलेगी और इस वक्त आर पी आई का जो चेहरा है ये विधानसभा में चुकने के मिलेगा